अगर आप खांसी में मुब्तला हैं तो आपका इलाज आपके बावर्ची खाने में ही मौजूद है। स्याह मिर्च का कहवा बनाएं और खांसी से छुटकारा पाएं। कहवा बनाने के लिए 1 कप में 1 चाय का चम्मच ताज़ा पिसी हुई स्याह मिर्च डाल दें। 2 खाने के चम्मच शहद डालकर उबला पानी डाल दें, ढक कर रख दें। 15 मिनट बाद छान कर इस मशरूब को पी लें। स्याह मिर्च खून का दौरानिया बेहतर करेगी और बलगम बह जाएगी, जबकि शहद खांसी का कुदरती इलाज है।